नमस्कार दोस्तों, वेलकम टू इंडियन मोबाइल गुरु। तो आज अपन जानेंगे कि Redmi Note 10 है उसका FRP लॉक अपन कैसे बाईपास करते हैं। अगर आपका फ़ोन लॉक हो गया है तो उसको अपन कैसे अनलॉक करेंगे। तो सबसे पहले आपको एंड्रॉयड मल्टी टूल है वो सॉफ्टवेयर डाउनलोड करना पड़ेगा। वो डाउनलोड करके आप ये जो स्टेप है वो फॉलो करें। बैटरी का कनेक्टर आपको हटाना है। बैटरी कनेक्टर हटा के आपको USB कनेक्ट करनी है। USB कनेक्ट करके आपको ये दोनों जो पॉइंट है ये सॉर्ट करने हैं। ये जैसे सॉर्ट करोगे आपकी प्रोसेस कंप्लीट हो जाएगी और आपके फ़ोन का लॉक टूट जाएगा। उसके बाद आपको कनेक्टर वापस लगाना है बैटरी का। कनेक्टर लगा के आपको पावर ऑन करना है। जैसे ऑन करोगे आगे की सारे प्रोसेस आपको फॉलो करने हैं, नेक्स्ट करके, और फिर आपका फ़ोन अनलॉक हो जाएगा। आप यही ट्रिक MI के जितने भी फ़ोन हैं उन सब में सेम चीज़ें, यही स्टेप फॉलो होंगे। ऐसे ही और वीडियो के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद, जय भारत।